ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਿੱਖੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਔਰ ਸਾਡੇ ਧਰਮ ਦੀ ਇਹ ਸਿਰਮੋਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਹੈ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ। ਅੱਜ ਤੋਂ 50 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਰਕਜ਼ ਮਿਲਿਆ ਔਰ ਅੱਜ ਉਸ ਅਸਥਾਨ ਦੀ ਅਰਧ ਸ਼ਤਾਬਦੀ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੇ ਮੌਜੂਦਾ ਮੁਖੀ ਹਨ ਸ਼੍ਰੀ ਮਾਨ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਹਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਮੁਖੀ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਜੋ ਸਮਾਗਮਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਲੜੀ ਪ੍ਰਾਰੰਭ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਸੈਮੀਨਾਰਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸੁਣਿਆ ਔਰ ਅੱਜ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੈਮੀਨਾਰ ਆਯੋਜਿਤ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਪੇਪਰ ਪੜ੍ਹੇ ਹਨ ਔਰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ, ਸਰਦਾਰ ਤਰਲੋਚਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਬਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਮੇਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹ ਖੇਤਰ ਹੈ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਨੀ ਪੜ੍ਹਾਉਣੀ ਔਰ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਕਸ਼ਮੀਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭੂਰੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਵਡਮੁੱਲੇ ਵਿਚਾਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਰ ਵਾਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬਾਬਾ ਜੀ ਟਕਸਾਲ ਦਾ ਉਹੀ ਰੂਪ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੌੜੀ ਬੜੀ ਹੈ ਪਰ ਬੜੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੰਤ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਸਿੱਖ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਵਾਨਿਤ ਸੰਤ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਬਣ ਗਈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਪਿਰਚੁਅਲ ਆਗੂ ਮੰਨ ਲਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਅਤੇ ਮੰਨਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸਨਮਾਨ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸਰਦਾਰ ਤਰਲੋਚਨ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੇ ਉੱਥੇ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਨਾ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ 6 ਜੂਨ ਦੇ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਪਰ ਦੁਨੀਆਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ ਕਿ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ 1 ਕਿੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਹੁੰਦਿਆਂ ਕਿੰਨੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਅੱਜ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਾਣੀ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ 5ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਅੱਜ 3ਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਸਮਾਉਣ ਦਾ ਗੁਰਪੁਰਬ ਹੈ, ਪੂਰਾ
सिख जगत बड़ी श्रद्धा सत्कार दे नाल इस गुरपुरब नूं मना रहे है। जिहड़ी गल साडे विच पंजवें जामे तो शुरू होई अज इदां लगदा है कि शायद उस तो पहला दा जिहड़ा समा है वो साडा हिस्सा नहीं हैगा। असी जे कौम की तकदीर लिखनी है तो यह जगत गुरु गुरु नानक साहब पिता महाराज ने जिहड़ी सब तो अनमोल दात संसार की झोली विच पाई है वह बाणी सी। किन्नी सोहनी उदाहरण डॉक्टर साबर साहब ने कही कि गुरुद्वारे के प्रधान नूं पुछया गया भी तू नितनेम करदा, तू जपजी साहब पढ़दा, तू मूल मंत्र का जाप करदा, कहिंदा नहीं, कहिंदा चुक अपनी भेटा, सानू नहीं चाहिदी। अज सच यह है कि असी सारे ही उन्हां विच शायद मैं भी शामिल हाँ कि हर जस सुने न हर गुण गावे, बातन ही असमान गरावे, ऐसे लोगन स्यों क्या कही है, जो प्रभ किए भगत ते बाहज तिन ते सदा डराने रही है। भगती दी गल मैं समझदा कि टकसाल दी कमाई ए है कि इस टकसाल दे महापुरखां ने इन्नी बाणी पढ़ी है, इन्नी भगती कीती है कि अज भी जे असी जथेबंदियां दी पड़चोल विच जावांगे तो साढ़े कोल अज भी एक आस दी किरण है तो वह दमदमी टकसाल है। भावें एक शब्द इत्थे कहा गया कि अज दे च कट्टड़ता नहीं हैगी, मैं कहना बाबा जी ये कट्टड़ता रहनी चाहीदी है, पर ये कट्टड़ता जिहड़ी उस शस्त्रां वाली नहीं उस शास्त्रां वाली होनी चाहीदी है। घट्टो घट कोई थां ते ऐसी होवे जिथे वड्डे तो वड्डा आगू भी जिहड़ा है वो इस गल दे लई डरे कि जे मेरे तो गलती हो गई तो मैनूं इस जथेबंदी ने बख्शना नहीं। देखो जिहड़े अज भी साडी डिफेंस है जिहड़ी पुलिस वाले शहर विच तुरे फिरदे ने कि पुलिस वाले लोकां नूं डराउंदे ने नहीं, हाँ इन्हां उन्हां दे तुरियां फिरदियां सानूं डर नहीं लगदा। असीं जदों पुलिस दी जिप्सी खड़ी वेखदे हाँ तो सानूं इदां लगदा वी नहीं इत्थे मेरे नाल कोई गलत काम नहीं हो सकता। ये रूप सी दमदमी टकसाल दा, टकसाल डराउण वास्ते नहीं सी, टकसाल तां राखी वास्ते सी। और अज भी सब तो वड्डी लोड़ है क्योंकि जो कुछ कौम दे विच हो रहा है अज कोई किसी नूं दी टोका टकाई करन वाला नहीं हैगा, नहीं तां बोलन तो पहला ते बोलन तो बाद ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਸੋ ਅੱਜ ਉਸ ਮਹਾਨ ਅਸਥਾਨ ਦੀ ਅਰਧ ਸ਼ਤਾਬਦੀ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗਿਆਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਤਬਦੀਲ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਸਰਸਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ कि मैं अमृत टकसाल तो छकिया है पर मैं कदे टकसाल दे मरकज ते कदे नहीं सी गया। पता नहीं कुछ मेरी अपनी लाइन ऐसी सी, मैं हमेशा महापुरखा तो दूर रहिंदा सी पर नौवें पातशाह दी करामात वरती कि जदों थड़ा साहब दी सेवा शुरू हुई अमृतसर साहब ये दिल्ली आए तो मैनू प्रधान साहब ने सकत्तर साहब ने पता नहीं 10 फोन किए होने भी तुसी सरां च आओ बाबा जी आए ने। मैं कहा जी मैनू तुसी बख्श लो, मैं दूरों ही मत्था टेक देना, कहिंदे नहीं आओ, पर शायद सांझ इस कदर बनी कि अज मैं एक गल मान नाल कह सकदा कि
कि बाबा जी मैनू बहुत प्यार करदे ने, मैं इस जथेबंदी का बच्चा हाँ। पर एक गल मैं पेंडू तरीके च कहना हुन्ना भी बच्चा होवे जटां दा ते पलिया होवे पापियां दे घर, वह हालत मेरी है भी टकसाल का अमृत छके है तो पढ़िया मैं मिशनरियां दा, मैं नरोल मिशनरी हाँ। पर जिहड़ी मैनूं सिखी दी दात मिली वो टकसाल तो मिली। मैं सरदार त्रिलोचन सिंह होरां दी गल नूं सैकंड करदा कि शायद इहो ना महापुरखां दी करनी दी करामात है कि एक दो सालां दे विच पूरी पंजाब दी तकदीर उन्होंने बदल दित्ती। मैं उस घर दा बच्चा हाँ जिस घर दे विच डेली शराब आउंदी सी। मेरे फादर साहब नूं असीं आप कहिंदे हुंदे सी कि पापा तू जाई ना, असीं आप लिया के दे देंगे। मैं आप लिया के दिंदा रहा। पर मैनूं पता है कि 19 अप्रैल तो लैके तुसीं गिण लो जून तक किन्ने बनणगे दिन 84 दे। पर जदों पता लग्या कि संतां दी शहादत होई है, एक अजीब पीड़ा सी। मेरी माँ मरन तां कहिंदी रही, कहिंदी पुत मैं उहनां दिनां च तेरा हालात वेखे, कुछ खाण नूं जी नहीं सी करदा हुंदा, कुछ पीण नूं जी नहीं सी करदा हुंदा। पता नहीं फिर गुरु ने ठीक रस्ता दे दिता। कुछ सिंह भी इदां दे रस्ते विच मिले जिन्हां ने कहा कि नहीं, इस रस्ते ते उम्र बड़ी घट है, जे तुसीं दूजा रस्ता कोई लै लो तो हो सकदा है लंबा समा तुसीं सेवा विच रह सको। सच्चे पातशाह ने अज इस जथेबंदी दे समागम दे विच, मैं तो इस जथेबंदी का एक बच्चा हाँ जो तुसीं मैनूं माण दिता है, मैं उहदे लई धन्नवादी हाँ। और मैं फिर बेनती करदा कि बाबा जी इस जथेबंदी नूं वापस उत्थे लै जाओ कि इवें लगे कि इह तां सिक्खी दी जिहड़ी डिफेंस है इह टकसाल है। कोई धार्मिक ते पोलिटिकल नेता बोलण तो पहला ते बाद विच इह जरूर पता करे गुरद्वारा गुरदर्शन प्रकाश तो कि उन्होंने इहदे बारे की बोलिया। इह हकीकत है क्योंकि अज किसी नूं कोई खौफ नहीं हैगा, कोई डर नहीं किसी नूं। जो किसी का दिल करी जांदा बोली जांदा, जो किसी का दिल करदा वह करी जांदा। इन्नी आप हुदरी अवस्था मेरी कौम की जिहड़ी अज है, शायद मेरा ख्याल है कि मैं तो 55 सालां च कह सकदा भी पहला कदे नहीं हुई। एक वेला सी, इहदा अर्थ ही नहीं है कि तुसीं किसी नूं डराउणा है, तुसीं डराउणा किसी नूं नहीं है, सिर्फ यह कि तुहाडी उस दोबारा उस होंद ने सब नूं सुचेत कर देना है कि आओ भाई आपां सारे रल मिल के अपनी कौम लई काम करिए। ये अर्ध शताब्दी दे समागम एक मील पत्थर स्थापित होण, ये मेरी अरदास है। इन्हें शब्दों नाल मैं खिमा दा जाचक हाँ। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह।